Hello guys, welcome to my YouTube channel Riders for You, and we are back again with another video. So first guys, I would like to thank all of you कि आपने लास्ट वीडियो में हमें इतना प्यार दिया, इतना सपोर्ट किया हमारी वीडियो को. So आप लोग इसी तरह से हम लोगों को सपोर्ट करते रहिए. और अभी आप लोगों को लग रहा होगा कि ये बॉर्न टू राइड से राइडर्स फॉर यू कैसे हो गया. तो एक्चुअली मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये यूट्यूब का थोड़ा कॉपीराइट वाला इशू था. सो दैट्स वाई हम लोगों ने अपने चैनल का नाम बॉर्न टू राइड से राइडर्स फॉर यू रख दिया है. बाय द वे मेरे जो को पार्टनर हैं शिरीष भैया, वो भी आपको कुछ कहना चाहते हैं, तो उन लोगों का भी एक छोटा सा मैसेज आपके लिए. तो अभी मैं आपको वो मैसेज दिखाता हूँ और बाकी फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं. ऐसे हैं आप लोग गाइस, आपने लास्ट वीडियो में हमें इतना सपोर्ट और प्यार दिया. होप आगे भी आप लोग ऐसे ही सपोर्ट और प्यार देते रहेंगे. आज की जो हमारी राइड है, मैं और रजत जा रहे हैं ट्रैकिंग करने. गाइस ये बहुत ही एडवेंचरस ट्रैकिंग होने वाली है. सो आप चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को. आप हमारे साथ उन तक जुड़े रहिए और वीडियो का मज़ा लीजिए. सो गाइस फाइनली वी हैव रीच आवर ट्रैकिंग पॉइंट. तो यहाँ से देखिए हम लोगों की ट्रैकिंग स्टार्ट होने वाली है. और ये आप व्यू देखिए, कितना अच्छा मौसम हो रखा है यहाँ पे. तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो हमारी ट्रैकिंग है ये बिनसर टेम्पल तक है. ये उत्तराखंड में एक जगह है, वहाँ पे ये हमारा लोकेटेड है टेम्पल. तो चलिए बाकी आगे चलते चलते बातें करते हैं और इसको आप जर्नी को हमारे साथ एंजॉय करिए. सो गाइस इस ब्यूटीफुल जर्नी को यहाँ पर ही एंड करते हैं.
उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आगे हम कहाँ पे जाके दूसरी वीडियो बनाएं, कौन सी जगह को हम लोग एक्सप्लोर करें। तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। सो इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहिए और हमारे वीडियो को लाइक करिए। सो चलिए बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू।